मेरी और आपका आज की वीडियो स्वागत है। और आज वीडियो हम लेकर आएंगे, हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स बोलेंगे कि हम लोग एक ऐसी वीडियो लेकर आए हैं, लेकिन इसके रिलेटेड हम बहुत सारी स्टोरीज आपको बाद में सुनाएंगे और हम लोग ये वीडियो देखना चाहते थे आप लोगों के साथ। और वीडियो का टाइटल है फार्टिंग प्रैंक 2021 फार्टिंग पब्लिक। वेल गाइस, ये एक ऐसी चीज है जो कि हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम देख लेते हैं वीडियो। और उससे पहले इस वीडियो के चैनल का लिंक आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करेंगे चैनल को। उसके अलावा हमारे व्लॉगिंग चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। चलिए देख लेते हैं ये वीडियो। बाइक चल रही है, मेरी याद स्मेल आ रही है। तो जल गया ना शायद। हाय हाय, खाना खाते हैं। अरे बीच में कुछ लोगों मजे ले रहे हैं। He tried it.
पूछ ही नहीं है। No, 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 no. No, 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 no. वैसे प्रैंक किसी तरह के भी करना जो है आसान नहीं होता, लेकिन अगर खास तौर पर ये वाले प्रैंक की बात करें, ये तो ऐसे कि खैर यहाँ पे तो मुझे कुछ लोग लगे जिन्हें पता चल चुका था कि भाई ये मजाक कर रहे हैं हमसे, लेकिन कई लोग बीच में ऐसे भी थे जो लगा भी थे भाई तुझे और कोई जगह नहीं थी मिली। तुम लगा सकते हो, मुझे नहीं लगता। मैं वैसे उठ के चला जाऊंगा जैसे बाकी उठ के गए हैं, लेकिन कई जो होते हैं ना जो बड़े जिन्हें पंजाबी दराचे कहा जाता है वो लगा लगू देते हैं। एक चीज की समझ नहीं आती, और ये ऐसा नहीं है कि मतलब मैं वीडियो देखी है तो मुझे इस तरह, लेकिन मैं अपने घर की भी बात करूं, मुझे ये समझ फाट करने के बाद सब हंसते क्यों है बहुत। वैसे ये मुझे भी नहीं मालूम, लेकिन अगर बात करें ना जब बंदा ज्यादा हंसता है ना तब भी ये निकल जाता है। और समटाइम्स ऐसे भी होता है कि आपको लग रहा है बंदे को पता नहीं चलेगा फिर भी निकल। हाँ। लेकिन ये कि काफी ज्यादा सिचुएशंस ऐसी रही हैं, मौसम। मैंने तो कई बार डिस्कस किया है भाई अपनी सिचुएशंस का। मतलब कौन सी सिचुएशन में से आपने अपनी डिस्कस की है? अबू वाली। अच्छा, हमने पहले बताई हुई? हाँ बताई हुई है। अच्छा, और मतलब इसके अलावा और कोई सिचुएशन है? इसके अलावा कई बार ऐसा हुआ है कि छोड़ के बाद भी चुप करके बैठे रहते थे, बताते नहीं थे कि भाई हाँ भाई हमने ये कारनामा अंजाम दिया है। वो फिर जो सबसे ज्यादा वो कारनामे अंजाम देता था ना वो फिर उस पर इल्जाम लग जाता था। मजे की बात होता है क्या आती है भाई, ये होता है कि अगर एक कमरे में सारे बैठे हुए हैं ना, हाँ। और अगर ऐसा कुछ हो जाए किसी से तो सारे एक दूसरे की तरफ देखेंगे। आई मीन इन केस अगर बहुत गंदी वाली किसी ने काम कर दिया, लेकिन ये कि ना फिर उसके बाद क्या होगा, सारे एक दूसरे को तुमने किया ना, तुमने किया ना। अच्छा, लोग कसमें खा रहे, नहीं अल्लाह की कसम मैंने नहीं की, मेरा काम नहीं। अच्छा, वैसे इसमें भी ना क्वालिटीज होती हैं, कुछ ज्यादा गंदी होती हैं, कुछ कम गंदी होती है, कुछ ऐसे होती है जो काबिले बर्दाश्त होती हैं, बंदा बर्दाश्त कर लेता है, कुछ इतनी जहरीली होती है ना कि आपको दरवाजा खोलना ही पड़ जाता है। और वैसे मुझे ऐसा लगता है ना हर इंसान की ना डिफरेंट टाइप में आ जाता है कि आपने खाया क्या उसमें डिपेंड कर। वैसे बेचारे वॉशरूम की हिम्मत है जो हमारी स्मेल बर्दाश्त करता है। इतने ज्यादा, हाँ इतने ज्यादा से फ्लेवर देखने को मिलते हैं, जितने बंदे उतने फ्लेवर। सीरियसली, लेकिन मतलब पता नहीं, मुझे आज तक समझ नहीं आई कि फाट करने के बाद सब क्यों हंसते हैं, चाहे हम लोग बाहर होते। समटाइम्स ऐसा होता है कि आपके पेट में दर्द शुरू हो जाती है, कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं, और अगर जैसे कि गैस की प्रॉब्लम हो तो वो बड़ी एक खतरनाक वाली सिचुएशन होती है। हम तो सही बात है, लोगों को प्रॉब्लम होती है उनको पता होता है कितना बुरा फील होता है। अच्छा, कई लोग जो है ना ये फाट करने का भी डिफरेंट स्टाइल होता है हर बंदे का। अच्छा। कई लोगों का स्टाइल इस तरह का होता है कि वो पादते हैं ना तो ऐसा पैंट फट गई है।
हकीकत है। अच्छा मौसम, मुझे एक बात पूछी, कभी ऐसा हुआ किसी फ्रेंड के सामने बड़ा मतलब आपको ये वाला प्रॉब्लम हो रहा हो? भाई मुझे अगर प्रॉब्लम हो रहा हो ना तो मैं तो कर देता हूँ भाई, सीधी सी बात है। Friends के सामने? हाँ मैं बताता हूँ ना, मैं बताता हूँ। मैं समटाइम्स ऐसा होता है कि मैं अगर बाइक पे बैठा हूँ तो पेट में गैस हो जाए तो मैं तो फिर क्या नाम लेते हैं, तशरीफ उठा के अपना काम कर लेता हूँ। और अगर कभी इनके साथ हो ना ये गैस छोड़ा है पता चल जाता है, क्योंकि उस टाइम वैसे मौसम नहीं हिलता, लेकिन जब इसको ये प्रॉब्लम हो तो इसने बाइक से हिलना शुरू कर देना, ऐसे ऐसे होना शुरू हो जाता है। अच्छा मौसम, कुछ लोग, अच्छा मतलब लड़कियों में मैं बता रही थी कि लड़कियों में ये प्रॉब्लम होती है, लड़कियां मतलब फ्रेंड्स भी चाहे जितनी मर्जी क्लोज फ्रेंड्स हो, एक दूसरे के सामने वो बड़ी एम्बैरेस फील करती हैं, मतलब इस तरह से। लड़के चिल है यार, ये मुझे लगता है सही है, लड़कियों को भी ऐसे होना चाहिए। कई लोग ऐसे होते हैं, वो पद मार के कहेंगे हमारे पद की स्मेल नहीं है, हमारे पद की स्मेल नहीं है। ऐसे लोग भी तो वो अगले बंदे जिसके पास स्मेल गुजर रही थी ना, उसको बताता है भाई क्या गुजर रही है, बस हौसला हौसला। मैं कह रही ना, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें ना कंट्रोल नहीं है, ध्यान से कुछ होना चाहिए, कम से नहीं होता, अल्लाह खैर करे। और दूसरा ये कि मैं बोलूंगी यहाँ पर कि ना कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, मुझे हैरानगी होती है, जैसे कि उनको हम लोगों ने कभी देखा ही नहीं, मतलब फैमिली मेंबर्स में से ऐसे होते हैं कि चलो फैमिली वाले तो शर्म नहीं आती ना एक दूसरे के सामने, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मैंने कभी सुनना ही नहीं कि उन्होंने कभी आपके सामने पादा भी हो, क्योंकि अभी जैसे मतलब बहन भाई है, हाँ। वो बहुत फ्रैंक होते हैं, तो इसलिए उनका तो कोई इशू नहीं होता। तो जो मतलब अम्मी अबू के सामने भाई हमारी पागल हो गई है आज। नहीं, मैं सच में जानना चाहती हूँ कि अगर कभी अपने पेरेंट्स के सामने अगर इस तरह से हुआ हो या कोई ऐसी स्टोरी। अगर पेरेंट्स होंगे इस तरह के तो कुछ नहीं कहेंगे, यानी कि नहीं तो मार खाएंगे। लेकिन नहीं, खैर वो बचपन की बात और होती है, वो बच्चों को मैनर्स भी तो सिखाने होते हैं ना, हाँ, थोड़ी ना होता है। हाँ। बट एनीवे आप जरूर बताइएगा अपनी स्टोरीज प्लीज कमेंट सेक्शन में, हमें बहुत मजा आएगा आप लोगों की बात की स्टोरी सुन ईमेल कर देना, कमेंट्स में ना बताना। नहीं तो क्या पता चलेगा भाई, कमेंट में सब एंजॉय करेंगे। और ये तो थी हमारी आज की वीडियो, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। और अगर किसी को ये टॉपिक थोड़ा अजीब लगा है तो उसके लिए वी आर सॉरी, लेकिन ये कि काफी हम लोगों को एंटरटेनिंग लगती है ये बातें। और हम आपसे चाहेंगे इजाजत हमारी वीडियो से, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कीप अस इन योर प्रेयर्स। गुड बाय।